फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ चिकन लिवर फ्राई। इसमें लार्ज अमाउंट ऑफ हाई क्वालिटी प्रोटीन विद आयरन एंड जिंक है। लिवर को अच्छी तरह से हल्दी में वॉश करके इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट विद कार्डेमम पेस्ट ऐड कर दो। साल्ट, मिर्ची का पाउडर, टर्मरिक पाउडर डाल के अच्छी सी तरह से हिला के बॉईल कर दो 10 मिनट्स के लिए। ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। इसको थोड़ा सा दूसरे पैन में थोड़ा सा ऑयल लेना है और इसको अच्छी तरह से फ्राई करना है। डीप फ्राई कर सकते हैं। ये हेयर ग्रोथ, स्किन के लिए बहुत बेनिफिट है।